पीएमआर आयुर्वेदा जड़ी बूटी में सभी का स्वागत है। एंड हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आज मैं एक दुर्लभ जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसका नाम है ताड़ की बाली। ताड़ का पेड़ होता है, इसकी ऊंचाई 30 से 50 फुट की तक होती है। वैसे 60, 70, 80 जिस तरीके का पुराने से पुराना ताड़ हो जाता है उस पर इस तरीके की बाली आती है। इस बाली को काली खांसी होती है या सूखी खांसी होती है, उसमें बहुत दुर्लभ ये जड़ी बूटी मानी जाती है। और यह मैं अपने मरीजों को देता हूँ। इस बाली को भूंजकर जैसे जला लो, इसे जलाकर फिर पूरी राख ना हो, राख हो जाएगी तो इसे जलाकर खूब जल जाए, जलाकर निकाल लो हाथ से। फिर इसे सिल पर रखकर खूब पीस लो, खूब पीसो। इस तरीके से पीस जाए जैसे आटा पीस जाए। फिर इसे आधी चम्मच शहद, आधी चम्मच ये दोनों को खूब मिला लो और रात को खाना खाने के बाद चाट लो। उसके बाद पानी नहीं पीना और आराम से सो जाओ। कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी है बिल्कुल जड़ से ख़त्म होगी। और जिसके बलगम या सांस लेने में दिक्कत होगी, सांस जैसे सांस रोग हो जाता है, इस स्थिति में इसकी राख 3-4 दिन प्रयोग करें, बिल्कुल बलगम फेफड़ों की साफ होगी और सांस की बिल्कुल प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से खत्म। दूसरा नुस्खा घरेलू नुस्खा है। अगर ताड़ की बाली अगर कहीं से नहीं मिलती है दूसरा, तो घरेलू नुस्खे आप प्रयोग कर सकते हैं, जिससे हल्दी मिल जाए। हल्दी लेके आएँ, किसी हुए पाउडर परचूनी की दुकान से मिलता है। आराम से हल्दी का पाउडर लेके आएँ, आधी चम्मच हल्दी का पाउडर मुँह में डाल लें। डालने के बाद और धीरे धीरे हल्के हल्के से उसे चूसना है, एकदम नहीं नीलना है, हल्के हल्के से नीलना है। किसी पानी या किसी से नहीं नीलना, न दूध से न पानी से, बिल्कुल ऐसे ही नीलना जिससे लार से हल्के हल्के से। जब पूरी लार से हल्दी पेट में पहुंच जाएगी तो बिल्कुल आपका गले में जो इन्फेक्शन है, सूजन है या दर्द है और जो गला बैठ जाता है, उस स्थिति में बहुत अच्छा दुर्लभ ये नुस्खा है। और वीडियो में स्किप ना किया करें और वीडियो पूरी ज़रूर देखा करें, जिससे नुस्खा पूरी तरीके से आपको समझ में आए। और वीडियो किसी को कमेंट बॉक्स में अगर कोई क्वेश्चन पूछना है तो वो मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है।